lecture we discussed, we started discussing union formation. मैं थोड़ा revise कर दूँ क्या? Union formation हमने start किया था और union formation हमने देखा था कि union जो होता है that was formed in the kidneys in spite of the fact that the main nitrogen is placed urea is formed in the liver. So union formation takes place in kidneys. Remembering that urea formation takes place in liver through urea cycle. Urine formation it takes place by three steps. ये तीन steps में होता है. And what are those three steps? Those three steps are glomerular filtration. The above two layers.
that we talked about in one of the previous lectures. We talked about a particular type of cells in the lining of bone marrow capsule, and I mentioned them as podocytes. So bone marrow capsule ki lining mein humne wo cells kiye the podocytes, jisme fit like jisme hamare pair mein hota hai toes hote hain, usi tarike se isme fit like appendages hame dekhne ko milte. So you must remember that podocytes, in reference to this particular point, the bone marrow capsule, but podocytes also, it's not compulsory whether you write them down in your theory exam about these over here when you're talking about the 3 years, but during your MCQs you must remember that in the lining of the bone marrow capsule, podocytes are the ones which play a good role in the ultrafiltration process. Podocytes of the bone marrow capsule. Podocytes of the bone marrow capsule, actually what happens is बड़ी बारीक सी ओपनिंग बन जाती हैं, वो इस तरीके की ओपनिंग बनाते हैं. तो पोडोसाइट्स का यहाँ पे मैंने मेंशन इसलिए किया, हालांकि आपके टेक्स्ट में साथ ही मेंशन नहीं होता है, ये पहले हम लोग इसका मेंशन कर चुके हैं, बट इस पॉइंट के साथ ये मेंशन नहीं होता. बाय आई एम मेंशनिंग पोडोसाइट भैया, मैंने मेन लेक्चर में ये चीज़ नहीं मेंशन की, बिकॉज ओवरऑल कन्वेंशनल मेथड में अगर हम देखें कि टेक्स्ट बुक्स में यहाँ पर ये मेंशन नहीं है, लेकिन हम लोग ऑलरेडी इसकी बात कर चुके हैं. बाय सी nowadays MCQs are formed by connecting the topics. So this is the topic that they can be that can be connected over here. क्योंकि आजकल क्या even each chapters को भी connect करके MCQ बनाते हैं. तो ये तो एक ही chapter के topic में और भी related हैं चीजें. दोनों bone marrow capsule की बात है. तो podocytes के बारे में और इसके बारे में mix करके भी आपको question आ सकते हैं. So यहाँ पे जब आप इस चीज के बारे में पढ़ते हैं तो आपके दिमाग में रहना चाहिए कि bone marrow capsule से जब वो पास करेगा देन पोडोसाइट्स आर गोइंग टू प्ले अ गुड रोल, बिकॉज स्वीट लाइक अपेंडिजेस वो बनाते हैं. कुछ इस तरीके की वो अपेंडिजेस बनाएंगे, जब वो आपस में अरेंज होंगे तो वो स्लिट लाइक ओपनिंग्स क्रिएट करेंगे जहाँ से कि वो अच्छे से फिल्ट्रेशन हो सके. अब यहाँ पे भी बच्चे 3 लेयर्स से क्योंकि पास कर रहा है और बहुत ही ज़्यादा अच्छे से फिल्ट्रेशन हो जाती है. सो सच टाइप ऑफ फिल्ट्रेशन वॉट वी आर कॉलिंग इज द ग्लो मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन इज पास थ्रू द 3 लेयर्स एंड एक्सटेंसिव फिल्ट्रेशन अकर्स. सो वी कॉल इट अल्ट्रा फिल्ट्रेशन एंड द रीजन बिहाइंड द कॉलिंग इट अल्ट्रा फिल्ट्रेशन इज दैट ऑलमोस्ट एवरीथिंग पासेस आउट जस्ट अकॉर्डिंग टू द साइज. एवरीथिंग इट्स फिल्टर्ड आउट एक्सेप्ट फॉर द सेल्स and for the big and for the proteins. Fine. So सारा ही plasma minus, तो अगर plasma से relate करके देखें तो plasma में से proteins को छोड़ के सारा कुछ चला जाता है, और अगर blood से relate करके देखें तो blood cells और proteins नहीं जा पाते हैं, बाकी सारा कुछ इधर जो bone marrow capsule के अंदर filtrate बनता है उधर चला जाता है. That point has to be remembered very carefully and these points are often we get encountered with these as the important questions in NEET and some other examinations too. So this is about the low microfiltration, ultrafiltration. We also discussed that it is a faster process, right? You have to remember this thing also. See, ultrafiltration of your major target is that you have to energy to do it. Why? It's not that you have to do it. You have to do it. So, why is it faster? Faster because जो इनका अरेंजमेंट ही कुछ ऐसे तरीके से बना हुआ है कि तो ऑब्वियसली एवरीथिंग इज गोइंग टू गेट स्क्वीज्ड आउट. स्क्वीजिंग होना इज नेचुरल थिंग, इसमें नो एनर्जी इज बीइंग यूज्ड. सो द प्रोसेस इज बिकॉज अरेंजमेंट इज एज सच, सो द प्रोसेस इट इज द फास्टर प्रोसेस दैट इज नो एनर्जी इज रिक्वायर्ड फॉर दिस. एंड क्या फिल्ट्रेशन होगा या नहीं होगा, इट डिपेंड्स ऑन द 3 सॉर्ट्स ऑफ प्रेशर्स. कितने प्रेशर से फिल्ट्रेशन होता है ये हमने किया, इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर
हो पाती है. दैट इज द नेट सेक्रेशन क्वेश्चन. नेट सेक्रेशन क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है, तीन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि प्रेशर इज डिटरमाइंड बाय. फेवरिंग
से आपसे हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर यानी जो फिल्टर होकर इधर आ जाता है यहाँ के टुकड़े को जाएगा वो फ्लूइड की तो प्रेशर क्रिएट करेगा वो मैं उसे कैप्सूल हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर या कैप्सूल ऑफ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर भी इसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, अब दिस थिंग इसका अगर हम बैठे इसका वैल्यू करते हैं प्रेशर बन गया तो हमें पता है कि फ्लूइड टेंड्स टू मूव फ्रॉम इट्स हायर प्रेशर टू लोअर प्रेशर बट अगर यहाँ पे ये प्रेशर ऑलरेडी ज्यादा बन गया है तो क्या टेंडेंसी रहेगी ज्यादा प्रेशर बनने की वजह से टेंडेंसी रहेगी दैट इट इज गोइंग टू टेक लेस वाटर जितना पानी जितना यहाँ पे प्रेशर कम होगा उतना फेवर करेगा लेकिन अगर यहाँ प्रेशर ज्यादा है यहाँ पे प्रेशर ज्यादा है टेंडेंसी रहती है मूवमेंट की फ्रॉम हायर प्रेशर टू लोअर प्रेशर बट अगर ऑलरेडी यहाँ पे प्रेशर ज्यादा है सो इट इज गोइंग टू प्रिवेंट द फिल्ट्रेशन सो दैट मीन्स दिस थिंग इज ऑल्सो गोइंग टू अपोज द फिल्ट्रेशन तो वैल्यूज बाई चांस अगर वैल्यूज खराब हो जाती है सो फिल्ट्रेशन नहीं हो पाएगी तो अगर हम यहाँ पे ई एफ पी इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर या नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर हमें कैलकुलेट करना हो तो इसका जो वैल्यू आएगा दिस इज गोइंग टू फेवर इट सो ये जो फेवर कर रहा है क्योंकि जो फेवर कर रहा है लो मैन ब्लड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो पॉजिटिव है तो ऑब्वियसली जो फेवर कर रहा है फिल्ट्रेशन को इसका टोटल सम इन दोनों जो दोनों अपोज कर रहे हैं इन दोनों से ज्यादा होना चाहिए सो ये जो फेवर कर रहे हैं और जो दोनों अपोज कर रहे हैं उन दोनों को माइनस करके इस टोटल वैल्यू से अगर पॉजिटिव वैल्यू आती है तो फिल्ट्रेशन होगी अगर वैल्यू नेगेटिव आती है तो फिल्ट्रेशन नहीं होगी आपको इस तरीके से भी हम क्वेश्चन आ सकते हैं डिफरेंट वैल्यूज इनकी दी जा सकती हैं और फिर आपको कैलकुलेट करना होगा कि फिल्ट्रेशन होगी या नहीं होगी और अगर होगी तो कितने प्रेशर से होगी। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पे इसकी 60 वैल्यू आ रही है तो 10 mmHg यानी कि पॉजिटिव आ रहा है यानी कि सिचुएशन होगी और अगर यहाँ पे हमें कैलकुलेट करने के लिए दिया जाता है EFP NFP तो उसकी वैल्यू भी हमारे पास आ चुकी है कि वो 10 mmHg होगी। ठीक है, तो अब हमने ये बात कर ली सारे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन की लेकिन आज पे अगर हम न्यू टॉपिक के हिसाब से देखें तो यहाँ पे कितना ब्लड आ रहा है अब हम वो भी कंसिडर करेंगे। ठीक है, कि कितना ब्लड है जो द अमाउंट ऑफ ब्लड फिल्टर्ड इन द स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ टाइम वो हम अब बात करें। एक तरीके से स्पीड की हम बात कर रहे हैं, रेट हमेशा आता है पर यूनिट टाइम।
रहा है इन यूनिट टाइम। यूनिट टाइम हम नॉर्मली मिनट के हिसाब से लेते हैं। हम यहाँ पे दोनों ही वैल्यूज देखेंगे, पर मिनट वाली भी एंड पर डे वाली। इन अ नॉर्मल हेल्थी इंडिविजुअल GFR is 125 millimeters per minute. So 125 milliliter एक मिनट के अंदर यहाँ आ जाते हैं। और पूरे दिन में कैलकुलेट करेंगे, पूरे दिन में कितने मिनट्स होते हैं, बात करते हैं कि पूरे दिन में 24 घंटे होते हैं, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो कितने मिनट्स होते हैं जो आप कैलकुलेट कीजिए, देन उसको मल्टीप्लाई कीजिए, इतने मिनट्स हो जाएंगे पूरे दिन में, उसको कैलकुलेट कीजिए 125 से। सो मिली लीटर में आंसर आएगा, उसको 1000 से डिवाइड करके लीटर में आंसर निकाल दिया। तो ये एक आता है 180 liters per day. How wonderful! 180 liters per day. का perfect बनता है। But do you pass out? Do anybody pass out 180 liters of urine a day? No. So what happens to this 180 liters? 180 liters में से 99% nearly बच्चे absorb हो जाता है। तो दो steps जो हमारी करने वाले हैं ना, tubular secretion और selective reabsorption, तो वो selective reabsorption वाला जो step है वो चीज करेगा कि बाकी सारे पानी को वो अब्सॉर्ब कर लेगा। 99% से ज़्यादा अब्सॉर्ब हो जाता है, बहुत थोड़ा जो होता है वो आगे यूरिन में पास होता है। तो आप देख रहे हो कि एक मिनट के अंदर यहाँ से 125 मिलीलीटर निकलता है एंड एक पूरे दिन में अगर आप देखें तो 180। लेकिन बात पानी की कितना हम पानी पीने सकते हैं, है ना। सो उतना बनता रहता है लेकिन साथ साथ अब्सॉर्ब होता रहता है। उस प्रोसीजर के बारे में भी हम डिस्कस है। यहाँ पे कितना ब्लड आ रहा है कॉन्सेंट्रेशन, ये इसकी बात कर रहे हैं। पहले कितना फिल्ट्रेट बन रहा है, उसके बाद भी आगे हम रीनल ब्लड फ्लो यानी कितना ब्लड किडनी के पास आ रहा है फिल्ट्रेशन के लिए।
में रख के अंदर सी इफ वी डिवाइड एंटायर ब्लड इनटू फाइव पार्ट्स, तो ये कह रहे हैं कि इसका फिफ्थ पार्ट जो है वो एक मिनट में फिल्टर हो जाता है। दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि बॉडी के अंदर जितना भी ब्लड है वो 5 मिनट के अंदर अंदर फिल्टर हो जाएगा, यानी हर 5 मिनट में। देखो मैं स्टेटमेंट्स कितनी चेंज कर रही हूँ, तो यही अलग अलग स्टेटमेंट्स क्वेश्चन बन के आ जाते हैं। 1/5 ऑफ द ब्लड गेट्स फिल्टर्ड इन 1 मिनट, दैट मीन्स 5 मिनट में एंटायर ब्लड गेट्स फिल्टर्ड, 5 मिनट में एंटायर ब्लड गेट्स फिल्टर्ड, दैट मीन्स हर 5 मिनट में पूरे ब्लड की क्या हो जाती है, सफाई होती रहती है। हर 5 मिनट में बॉडी पूरा ब्लड साफ करती रहती है, उसमें से यूरिया एंड वेस्ट अदर नेचुरल वेस्ट वो सब निकालती रहती है, मेटाबॉलिक वेस्ट निकालती रहती है। हर 5 मिनट में इतना ज़्यादा फिल्ट्रेशन होता रहता है, दैट मीन्स द प्रोसेस इज रियली फास्ट। अब यहाँ पे एमसीक्यू क्वेश्चंस कितने कंबाइन हो रहे हैं हमारे। एक और चीज बॉडी फ्यूजन सर्कुलेशन का एक क्वेश्चन भी आपको ध्यान में होगा, कार्डिक आउटपुट भी इसकी बराबर था, टोटल अमाउंट ऑफ ब्लड में कार्डिक आउटपुट बस कितना ब्लड पंप करता है हार्ट एक मिनट के अंदर, है ना। सो कार्डिक आउटपुट इज इक्वल एक मिनट के अंदर सारा ब्लड पंप कर देता है, लेकिन किडनी से कितना फिल्टर होता है, किडनी से 5 मिनट में सारा ब्लड फिल्टर होता है और एक मिनट में 1/5 ब्लड फिल्टर होता है। तो इस तरीके से आप एमसीक्यू क्वेश्चंस को कनेक्ट कर सकते हैं एंड अपना पॉइंट्स जहाँ पे नोट कर रहे हैं आपको सेपरेट पॉइंट्स लिख सकते हैं या वहीं पर सेपरेट पेन से नोट दिस दिस थिंग कि आपको ये पॉइंट्स पे याद रहेंगे। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो क्वेश्चन को और नए क्वेश्चन भी बिल्ड कर सकते हो पढ़ते पढ़ते। जैसे कि आप यहाँ पे ये भी कर सकते हैं कि 1/5 ऑफ द अमाउंट ऑफ द कार्डियक आउटपुट गेट्स फिल्टर्ड इन 1 मिनट। सो मल्टीपल वेज हो गए एक ही क्वेश्चन डालने के उनके, तो कैसे भी अगर क्वेश्चन आ गया तो यू कॉन गेट सरप्राइज, ठीक है। खुद ही अगर डिफरेंट टाइप से सोचना शुरू कर दोगे, अगर कोई अलग टाइप से भी वो क्वेश्चन डाल देते तो डरोगे नहीं, बड़ी आसानी से उसको अटेम्प्ट कर दोगे। सो ब्रॉडन योर थिंकिंग स्टाइल ऑन एनी क्वेश्चन, उसको डिफरेंट वेज से अपने आप से पूछ के देखा करो। ज़्यादातर मैं कोशिश करती हूँ कि लेक्चर देंगे आपको डिफरेंट वेज उसके डिस्कस करा दें। यहाँ पे कितना फ्लो हुआ,
IPF यानी कि लो लेवल फिल्ट्रेशन रेट कितना लो लेवल फिल्ट्रेशन हो जाता है अकॉर्डिंग टू द रीजन क्लास a little bit.